है क्यूट गर्ल और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। और आज मेरी मम्मी बनाने वाली है कढ़ी। तो लेट्स स्टार्ट। और मम्मी ने तेल डाल दिया कुकर में, उसके बाद प्याज चॉप कर रहे हैं। कितनी प्याज है मम्मा? 2। ओके, 2 प्याज कट कर लिए मम्मी ने, करने वाली है। बहुत मच्छर काटते हैं यहाँ पे, लेकिन पंखा भी नहीं है यहाँ पे, ना एग्जॉस्ट फैन है ना मम्मा। यहाँ बस पापा के तस्वीरें छूटते रहते हैं। सुन रहे हो भाई, ऐसा होता है पापा क्या काट रहे मम्मी? अब 2-3 मिर्चें, और बहुत अच्छी सी नहीं है ये, थोड़ी सी ना आखिर में मिर्च लग जाती है थोड़ी सी ना, ये पीछे करके काटनी चाहिए, है ना मम्मा? तो ये देखिए बहुत ये हम इसमें ग्रीन चिली और ये दोनों इसमें डाल देंगे। अच्छे से कुक होने के बाद लस्सी डाल देंगे, है ना? अब आप मसाले भी बताना सारे कौन कौन से मसाले हैं। सबसे पहले तो हम ये डालेंगे, पहले हम डालेंगे जीरा पाउडर, जीरा, ओनली जीरा, मोटा जीरा। ये मोटा जीरा है। और हम इसके बाद डालेंगे हरी मिर्च। कितने आए मेरे पाले? ठीक है। इसके बाद हम कुकर पे हिलाते रहेंगे। मस्त हाथ आ रहा है। इसके बाद ये हमने पानी, इतनी अच्छी नहीं लग रही मम्मा, ये कैसी है ना? पकोड़े बनाओगे मम्मा? आज आप पकोड़े क्या होते हैं? पकोड़े बनाओगे? नहीं बेटा, अभी पकोड़े नहीं बनाएंगे। अब हम इसके अंदर बेसन मिक्स करेंगे। ये हमने बहुत अच्छा होता है, बेसन में भी हेल्दी होता है बच्चों के लिए भी, सबके लिए। और मैं भी करूंगी। नहीं 1 सेकंड नहीं, अब आप बताना इंग्रेडिएंट्स कौन से, बताओ। ये हमने डाले हैं बेसन। लस्सी में बेसन डालना बहुत जरूरी होता है। और उसके बाद हम डालेंगे नमक। पहले हम डालेंगे सॉल्ट इसमें 2 चम्मच 3 चम्मच डालेंगे। उसके बाद क्या डालेंगे मम्मी हम? बताओ क्या क्या डालेंगे। चलो देखते हैं क्या डालेगी मेरी मम्मा। पहले डालेंगे कोरिएंडर पाउडर। वेरी गुड। हम कितने स्पून डालेंगे? 2। उसके बाद हम डालेंगे 1 चम्मच 1 स्पून टर्मरिक पाउडर। टर्मरिक पाउडर, वेरी गुड। उसके बाद डालेंगे रेड चिली पाउडर 2 चम्मच 3 चम्मच। हम ज्यादा तीखा नहीं खाते, पर हम ऐसे डालते रहते हैं। थोड़ा तीखा भी अच्छा लगता है, थोड़ा स्वीट भी अच्छा लगता है। और आप ये स्वीट भी घर पे ही है ना मम्मा? तो मैंने आपको वीडियो में बताया था, सेकंड वाली वीडियो में बताया था ना, तो लॉन्च नहीं कर दिया उसको। ये हम लस्सी डालते रहेंगे जितना आपको, ये पानी और पानी से लस्सी होता है, ज़्यादा वो नहीं होता। और हम इसको हिलाते रहेंगे चीज़ों को। उसके बाद मम्मी इसको बना रही है, उसके ऊपर डाल दे रही है और वो जो था डाल देंगे बस। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर कुछ रख देंगे, है ना मम्मा? धीमी आंच पे पका देंगे। आप सुन रहे हैं गाइस, मेरी मम्मा कितनी अच्छी है। मुझे कह रही है कि आप वीडियो में बताओ कि हम क्या क्या करने वाले हैं आज वीडियो में, है ना मम्मा? देखिए ना, शोर मचता है। मेरी बुआ जी है, वो ऐसे शोर करती है, पट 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 पट, है ना मम्मा? देखना गाइस, मेरी वीडियो देखिए। इसमें जीरा भी डल चुका है, कोरिएंडर वैसे लग रहा है। अब कम से कम इसको हम 1 घंटे के लिए, मैं देख रही हूँ इसको कैसी लगती है। कलर में तो अच्छी नहीं लग रही ना। मैं पानी दे दो। अब अपना यो बनाना है क्या पता कैसे बना रहे हैं? बताओ मुझे। ये क्या रिकॉर्डिंग चल रही है तुम्हारी? सब कुछ बताया मैंने आज। कोरिएंडर पाउडर, सॉल्ट पाउडर,